अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, फ्रेंड्स और मेरे पेशेंट हज़रात। डॉक्टर अकील अहमद जावेद एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। इस दफ़ा जो हम टॉपिक लेके आए वो बड़ा यूनिक है और आजकल चूँकि मौसम चेंज हो रहा है तो इस बदलते हुए मौसम में जब खांसी होती है तो इंशाल्लाह उस पर बात करेंगे। तो बात करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि खांसी होती क्या है। तो दोस्तों, जो खांसी है बेसिकली ये एक कॉमन रिफ्लेक्स एक्शन है जिसमें आप गले को साफ करते हैं या कोई फौरन मैटर ऐसा हो जो इरिटेशन क्रिएट कर रहा हो उसको क्लियर करने की कोशिश करते हैं। तो दिस इज कॉल्ड बेसिकली अ कफ। तो वजूहात पे बात करेंगे। फ्लू इसकी एक वजह हो सकती है, इसके बाद कॉमन कोल्ड इसकी एक वजह हो सकती है, उसके बाद लैरिंजाइटिस इसकी एक वजह हो सकती है, ब्रोंकाइटिस इसकी एक वजह हो सकती है और इसके अलावा स्मोकिंग भी एक वजह हो सकती है। स्मोकिंग के अलावा एस्थमा और एस्थमा के अलावा टीबी, ये कुछ कॉमन वजूहात है जो कि हो सकती है। इसके अलावा दो चार और रीजंस भी हो सकती हैं। तो ये थी कॉजेस के जिसकी वजह से कफ हो सकती है। अब जैसे कि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट है, दोबारा उस तरफ आते हैं कि होम्योपैथिक ट्रीटमेंट वो क्या हो सकती है। हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि सर्दियों में या जैसे ही मौसम बदलता है, गर्मी से सर्दी की तरफ हम आते हैं, तो खांसी का इलाज होम्योपैथी में किस तरह किया जा सकता है। बेसिकली दिस इज आवर बेसिक टॉपिक। अगर मौसम चेंज हो रहा है और खांसी आती है तो, और इसके अलावा अगर गीला गीला मौसम है और बारिश का मौसम बन पा रहा है तो डलकमारा इज द बेस्ट मेडिसिन फॉर कफ। दूसरे नंबर पे जो मेडिसिन है वो रूमेक्स भी हो सकती है, लेकिन रूमेक्स के लिए जो कफ होती है वो बेसिकली ड्राई होती है। इसके अलावा क्रियाजोटम एक मेडिसिन है, ये भी हो सकती है। लेकिन इस मेडिसिन की जो लीडिंग सिम्टम है, एक तो मौसम ज़ाहिर चेंज हो रहा है, मतलब गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहे हैं, एक तो ये चीज़ है, और इसके अलावा लैरिंक्स में पेन होती है, जो आपका लैरिंक्स का हिस्सा है उसमें दर्द महसूस होती है। स्टेनम भी एक मेडिसिन है जो कि सिम्टम्स में अगर बात करें तो ड्राई कफ के लिए बहुत मुफीद है, और कंडीशन वही है कि गर्मियों से सर्दी की तरफ आप आ रहे हैं और उसमें आपको खांसी हो जाए तो स्टेनम, स्क्रीन पे आप इन मेडिसिन के नाम देख सकते हैं, उससे भी कफ को ट्रीट किया जा सकता है। उसके बाद जो मेडिसिन जेन में आती है वो आर्सेनिक एल्बम है। अच्छा, आर्सेनिक एल्बम में ऑप्रेस्ड चेस्ट है और स्पेस्मोडिक कफ है, तो इट्स अ बेस्ट मेडिसिन। और यू नो दैट कि इसमें जो बेचैनी है, बेकरारी है, वो बहुत ज़्यादा होती है। और स्पेस्मोडिक कफ के लिए एक और मेडिसिन सुराइनम भी एक बेहतरीन मेडिसिन है। जब मौसम बदल रहा हो तो अमोनिकम एक और मेडिसिन बहुत मुफीद मेडिसिन है। जब मौसम गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहा हो तो ये बड़ी मुफीद मेडिसिन है। इसमें जो कंडीशन है ये बेसिकली जो एज लोग हैं या ओल्ड पीपल की कैटेगरी में आएंगे उनके लिए बहुत ज़्यादा मुफीद मेडिसिन है। इसके अलावा सिना मेडिसिन, लेकिन सिना जो मेडिसिन है ये बेसिकली मौसम ख़ज़ा में, गर्मी से सर्दी की बात नहीं करता, मौसम ख़ज़ा में बड़ी मुफीद मेडिसिन है। लेकिन इसमें जो खांसी होती है वो होपिंग कफ की कैटेगरी में आती है, और इसलिए आयोडियम एक मेडिसिन है जो कि मौसम ख़ज़ा में काम करती है, लेकिन उसमें जो है सांस बड़ी मुश्किल से आता है। अगर पेशेंट आयोडियम का है तो उसमें सांस बड़ी मुश्किल से आता है। तो ये वो अलामात हैं, इसको देखते हुए आप अपने पेशेंट की मेडिसिन सेलेक्ट कर सकते हो। आजकल आपको पता है कि सीजनल चेंज का मौसम आ रहा है और सीजनल चेंज बिल्कुल सर पे खड़ा है, तो आप अपनी प्रैक्टिस या कोई पेशेंट अगर डायरेक्ट इसको सुन रहा है तो अलामात को मैच करते हुए बेस्ट मेडिसिन या कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन सेलेक्ट की जा सकती है। बहुत शुक्रिया जी, आप लोगों ने हमारा प्रोग्राम बड़ी तवज्जो के साथ सुना, उसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अगला टॉपिक इंशाअल्लाह ताला हमारा जो होगा वो होगा डायरिया पे। डायरिया भी वो जिसमें सीजनल चेंज हो, मतलब हम गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहे हों
तो हम इंशाल्लाह डायरिया पे एक पूरा प्रोग्राम करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो हमेशा की तरह पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाना ना भूलिए, और इसके अलावा जो टैग आपको नज़र आ रहा है सब्सक्राइब का, उसको दबा दीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो आपको मौसूल हो सके। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर अकील अहमद जावेद, लाहौर, पाकिस्तान।